नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं और ईश्वर से कामना करता हूं कि आप लोग जहां भी रहें स्वस्थ रहें और मस्त रहें। दोस्तों, आज का यह वीडियो ज्यादातर उन लोगों के लिए जो अपने खांसी के चलते बहुत दिनों से परेशान हैं, बहुत सारे दवाइयां खाकर थक चुके हैं, फिर भी उनको खांसी में आराम नहीं मिल पा रहा है, या जब भी मौसम बदलता है तो उनको सर्दी जुखाम खांसी हो जाता है और सर्दी जुखाम खांसी जल्दी से ठीक नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, अगर आप भी इसी समस्या से परेशान हैं तो इस वीडियो को अंतिम तक जरूर देखिएगा और साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम जिस दवा के बारे में बात करने वाले हैं उस दवा का नाम है मिर्चियादी बटी। जी हां दोस्तों, यह दवा खांसी, सर्दी, जुखाम, गले में खराश के लिए बहुत ही ज्यादा उपयोगी है। दोस्तों, अगर आपका खांसी, सर्दी, जुखाम जल्दी से ठीक नहीं हो रहा है तो आप इस दवा का प्रयोग एक बार जरूर करें। आपका खांसी, सर्दी, जुखाम बिल्कुल रूप से ठीक हो जाएगा, क्योंकि इस दवा का प्रयोग मैं खुद पर भी किया हुआ हूं और बहुत सारे लोगों को भी इस दवा का प्रयोग कराया हुआ हूं। इसका रिजल्ट बहुत ही जबरदस्त है। जो भी इसका प्रयोग करता है उसका सर्दी जुखाम बिल्कुल रूप से ठीक हो जाता है। दोस्तों, यह दवा बैद्यनाथ कंपनी की आती है। इसका एमआरपी है 70 रुपये। यह दवा आपको किसी भी आयुर्वेदिक दवा दुकान पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, या दुकान पे नहीं मिले तो इसको आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे मिर्चियादी बटी के फायदे। आपसे जल्द जुड़ते हैं एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए एक बार फिर से आप सभी लोगों को एक बार फिर से धन्यवाद।